हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 12C के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करिएगा सेटिंग्स में जाइएगा एंड एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप मैनेज कीबोर्ड पे जाइएगा एंड जीबोर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको सेकंड वाला ऑप्शन दिया जाता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको साउंड ऑन की प्रेस वाला ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो आप इसे स्टेप से ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड बंद हो जाएगा। तो स्टेप से आप कीबोर्ड साउंड को ऑफ कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।